जैसे अपना कोई एयर कंप्रेसर है तो इस पर कवर्ड होना चाहिए, बिना कवर्ड का एयर कंप्रेसर नहीं होना चाहिए, जिससे कि आप लोगों को चोट लग सकती है। जैसे अपन लोग को ग्राइंडर है उसको भी बड़ी सेफ्टी से चलाना है, बिना सेफ्टी के अपन ग्राइंडर को नहीं चलाना है, क्योंकि बिना सेफ्टी के अपन ग्राइंडर को चलाओगे तो इससे कि आप लोगों को हानि हो सकती है। और जैसे अपना एक 4 जनवरी से 31 जनवरी तक, 4 जनवरी से 31 मार्च तक एक स्कीम निकाली। जैसे अपन कोई फोन पे करता है तो उस पर कंपनी अपन को कैशबैक देगी, 3,000 रुपये कम से कम ट्रांजेक्शन होना चाहिए, एक ये स्कीम निकाली है। और पहले हमारे यहाँ ट्रांस कनेक्ट कस्टमर को 3 KL से नीचे कोई बेनिफिट नहीं मिलता था, लेकिन अब कंपनी नए कस्टमर के लिए 2 महीने पर 1 KL पर क्रॉस करेगा तो उसके लिए लॉयल्टी बेनिफिट की स्कीम दी जाएगी।